एक टेस्टी और हेल्दी इवनिंग स्नैक बनाने के लिए सबसे पहले आप लीजिए 40 ग्राम रोस्टेड चना। फिर उसमें ऐड कीजिए 70 ग्राम बॉइल्ड मटर। अब इसमें मिक्स कीजिए एक कटा हुआ टमाटर, प्याज, थोड़ी धनिया पत्ती और एक बारीक कटी हुई मिर्ची। अब इसमें थोड़ा सा लेमन स्क्वीज कर दीजिए। मसाले में हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, जीरा पाउडर, ब्लैक पेपर, चाट मसाला और लाल मिर्च पाउडर। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक कटोरी में सर्व कीजिए और एंजॉय कीजिए अपना प्रोटीन और फाइबर रिच हेल्दी स्नैक।